मॉर्निंग फ्रेंड्स, वीर इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका फिर से स्वागत है। आज मेरे पास आया है कि सोनी का 40 इंच का एलईडी टीवी। और आपको जो प्रॉब्लम है इसमें मैं बता देता हूँ। ये जो नो इंडिकेटर के अंदर मेरे पास सेट आया है, इस टीवी के अंदर कोई इंडिकेटर नहीं है, मतलब कोई वॉइस नहीं है, कोई इंडिकेटर नहीं है। एक तरह से पूरा टीवी डेड है मेरे पास। तो आज इसको हम रिपेयर करने वाले हैं। सबसे पहले तो देखिए, मैं आपको इसका मॉडल नंबर दिखाना चाहूँगा। इसका मॉडल नंबर है, हालांकि इसका मैंने देखिए प्लग लगा रखा, बट इसमें अभी कोई इंडिकेटर कोई कुछ नहीं है। और मैं आपको इसका मॉडल नंबर देखिए, मैं मॉडल नंबर पहले आपको कंफर्म करा देता हूँ। इसका मॉडल नंबर है KLB 40R352F 2018 की ये सीरीज़ है। तो फ्रेंड्स देखिए, इस प्रॉब्लम को हम सॉर्ट आउट करने वाले हैं आज। ये नो इंडिकेटर की फॉल्ट को हम सॉर्ट आउट करने वाले हैं। तो इसके लिए पहले मैं इस सेट को खोल लेता हूँ और फिर आपको मैं इस प्रॉब्लम के बारे में बताता हूँ कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस सेट को ओपन कर लिया है और आप जैसे कि देख सकते हैं, इसमें पहले से किसी ने इन्वर्टर बोर्ड है वो लगा रखा है। बट अभी हमारा इस बोर्ड से कोई मैटर नहीं है, क्योंकि जो ये प्रॉब्लम है मदरबोर्ड की प्रॉब्लम है। ये नो इंडिकेटर में मेरे पास सेट है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको कूल टेस्ट कर लिया है। और कूल टेस्ट आपको किस सेक्शन में करना है वो भी मैं बता देता हूँ आपको करना क्या है। वीडियो को ना लंबा करते हुए मैं आपको डायरेक्ट टू फॉल्ट है उस पर लेके चलता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको जो करना है, इस वाले सेक्शन में आपको चेक करनी है रेजिस्टेंस है। हालांकि मैं आपको इसका जो रेजिस्टेंस की वैल्यू है उसका भी आपको मैं चार्ट दे दूंगा। आप देख सकते हैं, इस वाले सेक्शन को आपको चेक करना है और क्या क्या चेक करना है वो भी मैं इस वीडियो में डाल दूंगा, ताकि आप उसको चेक कर सकूं। और फ्रेंड्स देखिए, मैं बता देता हूं, जो अभी मेरा जो फॉल्ट निकला है वो ये फॉल्ट है। मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, ये वाली रेजिस्टेंस है, ये जो रेजिस्टेंस है ये 10K की रेजिस्टेंस है। इसकी वैल्यू 36K के समथिंग हो गई थी, इसलिए ये नो इंडिकेटर में था। लेकिन आपको ये भी चेक करनी है, 10K की रेजिस्टेंस से चेक करनी है। और भी ये जो चेक करनी है सब करना है। सबसे पहले आपको ये जंपर भी करना है। ये जंपर, अक्सर ये जंपर ओपन निकलता है और इसके पास वाली जो 100K की रेजिस्टेंस है ये भी आपकी ओपन निकलती है, या फिर इसकी वैल्यू शिफ्ट हो जाती है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने इस रेजिस्टेंस से इसकी जो 10K की जो वैल्यू है वो शिफ्ट होके 36K मेरी हो गई है। तो अब इस रेजिस्टेंस को मैं पहले चेंज कर लेता हूँ, उसके बाद आपको सेट को ओके करके दिखाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस रेजिस्टेंस को ना चेंज कर दिया है। आप देख सकते हैं, गौर से देखेंगे तो इस रेजिस्टेंस को मैंने चेंज किया हुआ है। 10K की रेजिस्टेंस मैंने लगा दी है। और इसकी पुरानी रेजिस्टेंस है, मैं ये भी दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, मैंने यहाँ पे इस पुरानी रेजिस्टेंस को लगा रखा है ग्राउंड पे, ताकि इधर उधर हो जाए तो मुझे मिल जाए। तो देखिए, मैं आपको इसमें प्लग लगा के दिखा देता हूँ। इसकी प्रॉब्लम मेरी शॉर्ट आउट हो गई है। ये देखिए, ये मैं इसको भी चालू करने वाला हूँ। मैंने इसमें 19 वोल्ट को इन कर दिया और आप ये देखेंगे अभी इसकी बैकलाइट है वो ऑन हो जाएगी, क्योंकि जो इसकी रेजिस्टेंस थी वो 10K की रेजिस्टेंस थी, वो ख़राब थी। आप देख सकते हैं इसकी बैकलाइट ऑन हो गई है और ये मेरा सेट चालू हो गया। आप देख सकते हैं, ये इंडिकेटर आ गया इसके अंदर और ये इसका लोगो आ गया। अब ये देखिए, ये मेरा सेट ऑन हो गया है। तो अगर आपके पास ये वाला मॉडल आता है, ये जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, इस मॉडल का नंबर जो है KLB 40R352F 2000 मॉडल की ये सीरीज़ है। अगर आपके पास ये नो इंडिकेटर में आता है तो इस वाले फॉल्ट से आप अपने सेट को क्लियर कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच फ्रेंड्स। इस टाइप की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।